अस्सलाम वालेकुम। वीडियो में बात होगी इन परिंदों के बारे में जिनकी मौसम की वजह से या किसी भी और वजह से आंखें ख़राब हो जाती हैं, आंखों में से पानी निकलता रहता है या सफ़ेद रंग का एक मादा जो आंखों में से निकलना शुरू हो जाता है या फिर आंखों में से पानी का मुसलसल निकलते रहना, आंखें बंद हो जाना, आंखों का कोई भी इन्फेक्शन हो, किसी तरह की भी आंखों की बीमारी हो, उसके लिए ये बड़ी ज़बरदस्त मेडिसिन है। 1 या 2 बार आपने डोज़ इस्तेमाल करनी है। आपके पास चाहे असील मुर्गे हैं, कबूतर हैं या फिर तोते हैं या और कोई परिंदा है जिसको आंखों का मसला हो गया, आंखों का इन्फेक्शन हो गया, उसके लिए ज़बरदस्त चीज़ है। आंखों के इन्फेक्शन की वजूहत बहुत सी हो सकती हैं। ज़्यादातर ये मसला पेश आता है जब बारिश के दिन स्टार्ट होते हैं या उसके अलावा अगर आपने बाहर से कोई परिंदा परचेज़ किया, किसी से ख़रीदा है, तो अगर उसको बजाए तो वो ठीक होता है, लेकिन अगर उसको थोड़ा बहुत इन्फेक्शन हो तो वक्त के साथ साथ वो बढ़ता जाता है और साथ में जो आपके परिंदे हैं उनको भी मुतासर करता है। अगर आपके पास परिंदे ज़्यादा तादाद में हैं तो उनमें से अगर किसी को आज इन्फेक्शन हो जाता है, आंखें ख़राब हो जाती हैं किसी की, तो उसको बाकी परिंदों से उसी वक्त अलग कर दें ताकि बाकी परिंदे इस इन्फेक्शन से बच जाएँ। क्योंकि ये एक ऐसा इन्फेक्शन है जो एक परिंदे में से दूसरे में बआसानी मुंतकिल हो जाता है और आहिस्ता-आहिस्ता जो है ना पूरा जो आपका सेटअप है उसको मुतासर करेगा। इसलिए इस मुतासरा परिंदे को बाकी परिंदों से अलग कर दें। इस बीमारी के इलाज के लिए जो आपको मेडिसिन चाहिए वो किसी भी मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाएँगी। एक का नाम है सेरिडल और दूसरी का नाम है लिविक। और साथ ही आपको चाहिए होंगे आँखों के लिए कतरे जो कि बेटनीसोल एन और मेथाक्लोल दोनों में से जो भी मिल जाएँ बेस्ट है। तरीका इस्तेमाल कुछ इस तरह से है कि सेरिडल की पूरी गोली और लिविक की आधी गोली फी परिंदे को जिसकी आंखें ख़राब हैं, जिसको आंखों का इन्फेक्शन है, उसको दे देनी है। और साथ जो आंख ख़राब है उसमें 4 से 5 कतरे जो है ना मेथाक्लोर या बेटनीसोलन दोनों में से जो भी मिल जाए वो कतरे आपने आंखों में डाल लेने हैं। सुबह तक आंखें बिल्कुल साफ़ हो जाएंगी। अगर फिर भी कोई आपको कसर महसूस हो गई इसमें है भी आंखें इसकी मुकम्मल ठीक नहीं हुई, तो इसी तरतीब से दोबारा मेडिसिन आपने मुतासरा परिंदे को दे देनी है। ये इतना ज़बरदस्त नुस्खा है कि एक बार ही आप देंगे परिंदे को तो उसकी आंखें बिल्कुल साफ़ हो जाएंगी। चाहे वो कबूतर हों, सील मुर्गे हों या तोते हों, हर किस्म के परिंदों के लिए ये मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे परिंदे जिनका वजन आधा किलो से कम हो, इन्हें सेरिडल की पूरी गोली और लिविक की आधी गोली देनी है। ऐसे परिंदे जिनका वजन आधा किलो से ज़्यादा हो, उन्हें सेरिडल की पूरी गोली और लिविक की भी पूरी गोली देनी है। और साथ ही कतरे मेथाक्लोर या बेटनीसोलन जो भी मिल जाए वो 4 से 5 कतरे एक आंख में डाल दें।